हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। वेलकम बैक टू माय चैनल लाइफस्टाइल विद अंकिता। मैं अंकिता आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। इस बार जिस चीज़ की अनबॉक्सिंग हो रही है और रिव्यूज़ हो रही है, ये है फेस मास्क, जिसे मैंने मीशो से परचेज़ किया था। ये पार्टी वियर फेस मास्क है और इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर के आपको फेस मास्क मिल जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट शेप के, डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स के और डिफरेंट डिफरेंट मूड्स के। और मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा ये फेस मास्क, सारे ही लोगों को काफ़ी पसंद आया था। और सबसे बड़ी इसकी बात है, जो बेस्ट थिंग है, ये किसी के भी फेस पे एडजस्ट हो जाता, चाहे बच्चा हो, चाहे बड़ा हो, चाहे बूढ़ा हो, हर किसी, चाहे लंबा चौड़ा कैसे भी फेस हो, सब पे ये आराम से बहुत अच्छे से एडजस्ट हो रहा था। इसमें पीछे की तरफ रबड़ दिया हुआ है, आप इसे एक बार ट्राई कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।